खांसी, जुकाम, गला खराब, ये सभी छोटी छोटी चीजों से हम परेशान हो जाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसी कमाल की रेमेडी जिससे आप सर्दी, इन्फेक्शन जैसी चीजों से बच सकते हैं। तो चलिए बताती हूँ उस रेमेडी को कैसे बनाना है। सबसे पहले लेना है इसके लिए हमें 1 गिलास पानी और इसको अच्छी तरह से बॉईल होने देना है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच अदरक का पाउडर। आप चाहें तो ग्रेटेड अदरक भी ले सकते हैं। अब ये बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हनी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको डाल सकते हैं।